দিদি যা বলেছেন ওনার বচন আমরা পালন করছি দিদি বলেছেন মানুষের কাছে থাকবে মানুষের পাশে থাকবে আমরা মানুষের কাছেও আছি পাশেও আছি এই কম্বল বিতরণ এখানে প্রোগ্রাম করার আয়োজন করার মানে হচ্ছে যে আমরা গরিব মানুষকে হেল্প করছি আর এই রকম প্রোগ্রাম আমরা বছরে পাঁচ ছটা প্রোগ্রাম বড় বড় প্রোগ্রাম করি ব্লাড ডোনেশন ক্যাম্পও করবো হোলি সম্মেলন করি ইফতার পার্টি করি রামনবমীও করি হ্যাঁ আমরা সব রকম প্রোগ্রাম সব রকম ধরনের মানুষকে নিয়ে আমরা সব রকম সব রকম প্রোগ্রাম আমরা ওয়ার্ডে করি আর আমরা মমতা ব্যানার্জির নির্দেশ পালন করছি আর আগামী দিনও করব আর এই দু হাজার ছাব্বিশের ইলেকশনে আমরা মমতা ব্যানার্জি তৃণমূল কংগ্রেসকে বিপুল ভোটে জয়ী করাবো জয়ী করাবো দুশো পঞ্চাশ সিটের উপরে মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় এইখানে দুশো পঞ্চাশের বেশি বেশি আসন এইখানে তৃণমূল কংগ্রেস পাবে আর বিজেপিকে এইবার আমরা এখান থেকে পাত্তা সাপ দেব দেখুন আজকে পাঁচশো কম্বল দেয়া হয়েছে আর তাছাড়া যাদের কাছে আমাদের পাঁচশো টোকন আমরা দিয়েছি পাঁচশো কম্বল বিতরণ হচ্ছে আর তার ছাড়া যদি কোনো গরিব মানুষ যদি না পায় কম্বল চলে আসে প্রোগ্রামে তাদের জন্য আমাদের কাছে ব্যবস্থা করা আছে ওদেরকেও দেওয়া হবে মঞ্চের মাধ্যমে আমি সবাইকে বলেছি যে যার কাছে টোকেন আছে তারা নিশ্চয়ই পাবেন আর যাদের কাছে টোকান নেই আর চলে এসছেন তাদেরকেও দেওয়া হবে সামনে আপনি দেখতেই পাচ্ছেন সবাইকে কম্বল বিতরণ করা হচ্ছে ভালোভাবে আমাদের প্রোগ্রাম আজকে সাকসেসফুল হয়েছে আমাদের নেতা আমাদের হিন্দি সেলের পশ্চিমবাংলার প্রেসিডেন্ট শ্রী গুপ্ত মহাশয় আমাদের প্রোগ্রামে উপস্থিত ছিলেন তিনিও এসে আমাদের প্রোগ্রামে আমাদের আমাদেরকে খুব আমাদেরকে বললেন যে খুব ভালো তোদের প্রোগ্রাম আমার আমরা উৎসাহিত হলাম হ্যাঁ আর সব ছেলেদেরকেও খুব ধন্যবাদ দিলেন কীর্তি শুভেচ্ছা দিলেন হ্যাঁ আমি চাই যে তৃণমূল কংগ্রেস আগামী দিন এইভাবে দু হাজার একুশ থেকে আরও পঞ্চাশটা আসন বাড়িয়ে যেন পশ্চিমবাংলায় নিয়ে আসে भाई जैसा कि जो है विकास शर्मा वार्ड पैंतालीस की हिंदी और आज जो है आपने कई सारा कंबल बांटा वार्ड पैंतालीस में कौन कौन से पार्ट से है आपके लिए कम्बल लेने के देखिए वार्ड में हमारे तेरह पार्ट है मुझे लगता है कि किसी पार्ट से कुछ कम किसी पार्ट से कुछ ज़्यादा हर पार्ट से लोग यहाँ पर आए हैं हर पार्ट में कंबल का टोकन दिया गया था अब इतनी तो मैं गिनती नहीं बता सकता कि कितने पार्ट से कौन कौन आया है लेकिन हर पार्ट से किसी से कम किसी से ज़्यादा हर पार्ट से लोग आए हैं और सबको कम्बल मिला है विवेक गुप्ता ने आपका बहुत की देखिए इस ये ये, ये, ये जो हमने कार्यक्रम किया है ये हमने विवेक गुप्ता जी के कहने से ही किया था पिछले साल भी उन्होंने कहा था कि एक लंकर डिस्ट्रीब्यूशन का विकास प्रोग्राम करो उनके कहने से हमने पिछले साल भी ये कार्यक्रम किया था और बहुत अच्छा कार्यक्रम हुआ था इस बार ही हम हमने, हमने उनसे उनसे टाइम ले के कार्यक्रम किया वो भी अपना कीमती समय निकाल कर हमारे लिए कार्यक्रम में आए और हमारी बहुत तारीफ की हम लोगों का उत्साह बढ़ाया हम हमारे नेता से बहुत खुश हैं ममता बनर्जी के जो निर्देशानुसार जो पालन कर रहे हैं नियमों को उनका नाम है विवेक गुप्ता और हम भी उनके निर्देशन निर्देशानुसार उनके कहे हुए सारे वचनों का भरपूर तरीके से पालन करते हैं <elaborate> मेरा नाम विकास शर्मा है मैं वार्ड पैंतालीस तृणमूल कांग्रेस हिंदी प्रकोष्ठ का अध्यक्ष हमारे बीच सेवेंटी नाइन ब्लॉक के प्रेसिडेंट अखिलेश कुमार सिंह जी लोगों को इसके लिए काम है, आप मत करों कि उन्हें चेंज किया हमने कोर्नी के काज में दिलाया, कोर्नी काज में दिलाया, फिर नॉर्मल से बोलते हैं डीजी एलएलएल शा जाना आज चेंबर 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 च उनके तो ना। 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 आदेश पर बड़े भाई जनता के आरोप एक पहल है सरल स्वभाव के धनी लोगों को लेकिन जब तो मंच, मंच पर बोलना आरंभ करते हैं जहाँ तो तक हमारे विरोधी पक्ष की भुजियाँ उड़ा देते हैं बुलाया गया है बहुत बहुत धन्यवाद उनका हमारे कार्यक्रम में आने के लिए हमारी बड़ी बहन सोफिया खान हमारे बीच मौजूद है मैं अनुरोध करूंगा कि वो दो शब्द हमारे बीच में रखे हैं बोलिए क्या बोल रहे हैं सबसे पहले देखिए काफी दिनों से मैं जानता हूँ हमको खुशी है कि ऐसे अध्यक्ष हमको मिले हैं पैतालीस नंबर वार्ड में जो लोगों के साथ जुड़े हैं और ये भीड़ भाड़ जरूर दिखाइए की जहाँ के लोग जितने भी जरूरतमंद लोग हैं उनके साथ तो हमेशा जुड़े रहते हैं चाहे वो सर्दी का माहौल हो चाहे गर्मी का गर्मी में शरबत देने का बात हो चाहे बारिश में लोगों को तिरपाल देने की बात हो विधाय विकास जैसे चीजों हमेशा जुड़े हैं और ये हमारे लिए है की ऐसे लोग हमारे पार्टी से जुड़ रहे हैं हमारे लोगों से जुड़ रहे हैं और हम इसके ऐसे लोगों को और जोड़ना चाहते हैं जय हिंद जय भारत मैं मैं बहुत गर्व से कह सकता हूँ ये लोग मेरे गाँव यहाँ से हैं और ये लोग मीटर इतना अच्छा काम कर रहे हैं इसीलिए लेकिन ये कंबल के ममता बनर्जी का आशीर्वाद समझिए का दो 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 प्यार अभी आप और थिएटर थिएटर के लोगों को भी भी हिंदी मेला भी कर रहे हैं उस सब बहुत तो सालों से काम थी थी दो तो कर रही है हम हम लोगों को को दिया दिया टीम काम कर रही है सामने तारीख अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस है

আজকে হিন্দি ভাষাভাষী ছেলের এই সুন্দর অনুষ্ঠানে আমাদের মাননীয় বিধায়ক বিবেক গুপ্তা এসছেন এবং তার উৎসাহকে বাড়িয়েছেন আমি চাইছি আগামী দিনে পঁয়তাল্লিশ নম্বর ওয়ার্ডে যেন বিকাশ আরও সমাজমূলক কাজ করুক আরও মানুষের সাথে থাকুক মানুষের পাশে মানুষের কাছে যেটা মমতা ব্যানার্জির অঙ্গীকার সেই মমতা ব্যানার্জির আদর্শের পথে যেন বিকাশ চলুক যাতে রক্তদান শিবির হোক গরিব মানুষদের পাশে দাঁড়ানো হসপিটাল হোক থানা হোক পুলিশ হোক কোনো লোক অসুবিধায় পড়ে গেলে যেন বিকাশ এইভাবে নিজের কর্ম করে যায় আর কর্মের মধ্যেই তো মানুষের পরিচয় কর্ম ছাড়া তো কেউ বড়ো হতে পারে না আজ বিকাশ কর্ম করছে আগামী দিনই কর্মের ফল পাবে নিশ্চয়ই আমার নাম বিশ্বজিৎ লালা